नमस्कार साथियों, मैं विवेक उत्तर प्रदेश लखनऊ से वीकेपी ब्लॉग्स में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी लोग ठीक होंगे और अपनी तैयारी कर रहे होंगे। देखिए, ये वीडियो CHSL 2019 के स्टूडेंट्स के लिए है और जिनका टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट आना है। अभी बात करेंगे इस वीडियो में एक्सपेक्टेड फाइनल कट ऑफ की, जो कि अब मैं चेंज करने वाला हूं। जब मैंने वीडियो डाली थी तब जब ये जो अटेंडेंस था, टाइपिंग टेस्ट अटेंडेंस, तब वो आए नहीं थी, तब मैंने वीडियो डाली थी। अब थोड़ा सा फेरबदल करेंगे फाइनल कट ऑफ में। पहले जो कट ऑफ मैंने एक्सपेक्टेड की थी वो UR की 236 से 241, OBC की 231 से 236, EWS की 233 से 238, SC की 210 से 225 और ST की 217 से 222। ठीक है, ये मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताई थी। अब थोड़ा सा बदलाव ये आने वाला है कि कट ऑफ किन रीजनों से, क्या कारण है कि कट ऑफ फाइनल इससे कम जाने वाली है। कट ऑफ क्या जा सकती है उसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि बहुत सारी बातें करनी है, पहले तो एक एक करके बात करते हैं। पहले आते हैं हम कि टाइपिंग टेस्ट में कैंडिडेट CHSL 2018 में कितने स्टूडेंट आए थे। तो टाइपिंग टेस्ट में टोटल स्टूडेंट्स जो टाइपिंग अटेंडेंस थी वो आप ये देख सकते हैं 25,546 कैंडिडेट। 25,546 कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट में अवेलेबल थे। ठीक है, जिसमें से पास हुए थे 17,718। ये वो स्टूडेंट है जो कि टाइपिंग टेस्ट में क्वालिफाइड हुए थे। लगभग 8,000 स्टूडेंट बाहर हो गए थे। 7,800 मोटा 8,000 स्टूडेंट बाहर हो गए थे CHSL 2018 में। अभी जो 25,000 वाला डेटा है, अब वो बदल गया है 19,240 में। 19,240 में टाइपिंग अटेंडेंस जो है वो 19,240 है। आप देख सकते हैं 19,240 अटेंडेंस है। ये आप सोच रहे होंगे ये कैसे पता चला। RTI लगी हुई है, बहुत सारे वीडियो डले हैं, उस पर आप पता कर सकते हैं CHSL 2019 की टाइपिंग अटेंडेंस क्या गई थी। पहली बात तो इस बार कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट में पिछली बार की तुलना में बाहर ज़्यादा होंगे। उसके 2-3 कारण हैं। पहला कारण क्या है कि जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था 25 मार्च को रिजल्ट आया था और टाइपिंग टेस्ट हुआ था 2018 में 26 नवंबर को। लगभग 9 महीने बाद 270 दिन का टाइम मिला था टाइपिंग टेस्ट में। तो जितने व्यक्ति थे, बहुत ज़्यादा लोगों ने पास कर लिया था। वैसे तो ये रेशियो मैं बता दूं, 25,000 में 10-12 हज़ार लोग ही पास कर सकते थे, लेकिन ज़्यादा लोगों ने पास कर दिया क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा मिल गया था। 270 दिन का टाइम मिला था। आप ये देख सकते हैं 270 दिन का टाइम मिला था। 25 फरवरी को रिजल्ट आया था CHSL 2018 का। पेपर 2 का टाइपिंग टेस्ट की डेट थी 26 नवंबर को। 25 फरवरी 2020 से 26 नवंबर 2020 तक का समय मिला था। अब आप बात करेंगे कि इतने दिन बाद, और अभी इस बार क्या हुआ कि इस बार जो रिजल्ट आया है अपना पेपर 2 का रिजल्ट 30 सितंबर 2021 को आया और टाइपिंग थी 3 नवंबर को। मात्र 34 दिन का टाइम मिला था। इन 34 दिन में वो कैंडिडेट जिनकी टाइपिंग नहीं थी, टाइपिंग में भी बहुत सारे लोग बाहर होंगे इस बार। तो ये मैंने पिछली बार की तुलना में मैंने उतने ही कैंडिडेट बाहर किए जितने पिछली बार थे। वैसे तो यहाँ 10,000 करीब होने चाहिए थे, लेकिन मैंने 8,000 किए इसी की तुलना में। लगभग अटेंडेंस के बाद जो पासिंग मार्क्स रहेंगे वो 11,240 कैंडिडेट, लगभग 11,000 कैंडिडेट पास करेंगे फॉर DB। अब 11,240 कैंडिडेट में से किन को नौकरी मिलेगी? 4,893। लेकिन ये फाइनल वैकेंसी नहीं है। तो आप लोग ये भी जान लीजिए कि वैकेंसी कितनी है। वैकेंसी अभी टेंटेटिव है 4,893 अभी टेंटेटिव है, जो कि बढ़ सकती हैं या घट सकती हैं। 99% बढ़ेंगी। लगभग 5,000 वैकेंसी होने के पूरे चांस हैं। ठीक है, ये CHSL 2019 की है। CHSL 2019 की है। लेकिन CHSL 2018 में क्या था? जो वैकेंसी थी वो कितनी थी? 5,649। 5,649, लगभग 5,649 जो थी फाइनल थी। मात्र 650 वैकेंसी जो है कम है पिछले बार की तुलना में।
तो आप एक और चीज़ बताएं, पहले पिछली बार की कट ऑफ के हिसाब से आप जो लोगों को ये लग रहा था कि कट ऑफ में क्यों कैसा इंक्रीमेंट हुआ था पिछली बार, वो भी बता दे रहे हैं। ये CHSL 2017 का सिनेरियो है, जिससे अभी लेना देना नहीं है। हाल में हम 18 से बात करेंगे, CHSL 2018 से। देखिए UR की कट ऑफ CHSL 2018 में फाइनल 212 गई थी। अब आप ये सोच रहे होंगे कि जो आप लोगों ने सोचा होगा कि यहाँ से जो इंक्रीमेंट हुआ है उस हिसाब से कट ऑफ आप लोग बढ़ा के मान रहे होंगे, लेकिन आप एक चीज़ देखिए, UR की 190 थी और फाइनल कट ऑफ गई थी 212। इतना ज़्यादा इंक्रीमेंट होने के रीज़न कुछ और थे, केवल यही रीज़न नहीं था। इसमें गैप देखेंगे आप, 190 से 161 गई थी कट ऑफ EWS की, और OBC की 167। इतना ज़्यादा गैप था, जबकि इस बार CHSL 2019 के पेपर 2 का रिजल्ट जब आया था 222 UR की 215, ये ऑलरेडी इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी है कट ऑफ कि फाइनल कट ऑफ ज़्यादा जाने के कम चांस हैं, इंक्रीमेंट कम होगा। कितना इंक्रीमेंट होगा उस पर भी बात करेंगे। पहली बात तो इतना जान लीजिए कि कुछ कारण ऐसे हैं कि कट ऑफ कम जाने वाली है, उसके रीज़न क्या हैं उस पर भी बात करेंगे। फाइनल कट ऑफ कम जाने के कुछ रीज़न ये हैं कि मैं आपको बता दूं। सबसे पहला रीज़न ये है कि लो अटेंडेंस इन टाइपिंग टेस्ट। पहली चीज़, डेक्लेरेशन ऑफ CHSL 2018 और CGL 2018 फाइनल रिजल्ट। बहुत सारे स्टूडेंट इस रिजल्ट के कारण इस बार का DV देने वाले नहीं हैं, और लैक ऑफ टाइमिंग फॉर टाइपिंग टेस्ट, इन 3 कारणों से कट ऑफ कम जाने वाली है। तो फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जाने वाली है मैं उस पर बात करूंगा। इंक्रीमेंट पिछली बार की तुलना में इस बार कम इंक्रीमेंट होगा। जब मैंने पिछली बार जो कट ऑफ बनाई थी उसका मैं फिर से बता दे रहा हूँ। मैंने पिछली बार जब कट ऑफ बनाई थी, वो कट ऑफ बनाई थी मैंने 236 से 241। मतलब जो लो कट ऑफ थी 236 थी जनरल की, 231 थी OBC की, 233 थी EWS की, SC की 210 और ST की 217। ये कट ऑफ गई थी। अब मैंने क्या किया कि इन्हीं कट ऑफ को थोड़ा सा कम कर दिया, क्योंकि कुछ रीजन है जिसके कारण फाइनल कट ऑफ कम जाने के चांस हैं। ऐसा ही होगा। तो फाइनल कट ऑफ क्या जा सकती है इस पे बात करेंगे। UR में, UR कैटेगरी में अगर आपके 232 नंबर है, 232 से 34 है, तो आप कहीं ना कहीं पोस्टल असिस्टेंट कोई ना कोई नौकरी CHSL 2019 में पा जाएंगे। सेम OBC में देख लें, OBC में 225 से 227 है, 10 नंबर का इंक्रीमेंट किया जा रहा है हर में, लगभग 10 नंबर का। EWS का मैंने थोड़ा गलत नोट कर दिया, 217 से 219 होना था। ये एक सेकंड रुकिए, गलत हो गया है। ये 217 से 219 होना था ये, ठीक है। और 207 से 197 से 207 से 209 होना था ये। और ST की कट ऑफ जाएगी 190, यानी 200 से 201। ये कट ऑफ जाने के चांस है। मैंने एक्चुअली में यही कट ऑफ बार पूरा लिख दी थी वापस, तो जिसके कारण आप कट ऑफ देख लें। अब इतनी एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, मैं फिर से बता दे रहा हूँ दोबारा से। जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाने वाली है वो यही जाने वाली है जो मैंने लिखी है। ये देख लें दोबारा से कट ऑफ देख लें CHSL 2019 की। इसका स्क्रीनशॉट ले भी सकते हैं आप लोग। UR में अगर आपके 232 से 234 नंबर हैं तो आपको नौकरी मिल जाएगी। OBC में 225 से 227, SC में 207 से 209, ST में 200 से 202, EWS में 216 से
218 ये कट ऑफ है। फिर से मैं दोबारा से लिख के बता दे रहा हूँ, थोड़ा सा उस टाइम उस लिखने में थोड़ी सी दिक्कत हो गई थी। फिर से मैं बता दे रहा हूँ, CHSL 2019 फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ UR की 232 से 234। अगर आपके इतने नंबर हैं तो आप अपने आप को सेफ फील कर सकते हैं। OBC की 225 से 227, SC की 207 से 209, ST की 200 से 202 और EWS की 216 से 218 ये कट ऑफ जाने वाली है। जो पहले मैंने एक्सपेक्ट की थी वो भी मैं साइड में लिख दे रहा हूँ फिर से। पहले मैंने ये कट ऑफ की थी 236, इसको 231, इसको 233, नहीं सॉरी EWS की थी 233, ST की मैंने कई पीरियड की थी 210 और SC की 217 ये मैंने की थी। जो कि पूरा सिनेरियो चेंज हो चुका है, इसको आप भूल जाइए। अब जो नई कट ऑफ है एक्सपेक्टेड ये जाने वाली है 232 से 234, 225 से 227, 207 से 209, 200 से 202, 216 से 218 कैटेगरी वाइज। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसी वीडियो बनाता रहता हूँ। कट ऑफ से रिलेटेड से लेके आपको बहुत सारी चीज़ें जानकारी देता रहता हूँ। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें। आज के लिए सिर्फ बंदा है। वंदे मातरम, जय हिंद।